नमस्कार दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है एक और नई अमेजिंग वीडियो में। और आज की इस वीडियो में मैं आपके सामने कंपैरिजन करने वाला हूँ SS12 और सोनी 450BT ब्लूटूथ हेडफोन्स का। तो आप इस वीडियो को देखते रहिए और मैं इस वीडियो में आपसे बात करता हूँ कि कैसे है ये दोनों हेडफोन्स और कौन है इन दोनों में से बेस्ट। तो चलिए अब इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो मैं जल्दी से इन दोनों हेडफोन्स को करता हूँ अनबॉक्स। तब तक आप इस वीडियो को लाइक कर दो और इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो ऐसी ही अमेजिंग वीडियोस देखने के लिए। और जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमारे पास ये SS12 इसी ब्लू कलर में अवेलेबल है और इसी के ऊपर हमको कुछ बटन्स भी देखने के लिए मिल जाते हैं, पावर ऑन ऑफ के लिए, वॉल्यूम अप एंड डाउन के लिए, प्ले पॉज के लिए और मोड को चेंज करने के लिए। और उसी के साइड में हमको चार्जिंग पोर्ट और ऑक्स पोर्ट भी देखने के लिए मिल जाता है। और उसी के साइड में हमको माइक और LED लाइट भी देखने के लिए मिल जाती है। और हमें इस हेडफोन के अंदर मेमोरी कार्ड स्लॉट देखने के लिए भी मिल जाता है। और हम इस हेडफोन को बड़ी ही आसानी से एक्सपेंड भी कर सकते हैं और ये हेडफोन काफ़ी कंफर्टेबल भी है। तो चलिए अब मैं आपको इसकी साउंड टेस्ट करके भी दिखा देता हूँ। तो चलिए अब हम इस सोनी वाले हेडफोन को भी देख लेते हैं। और जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमारे पास ये हेडफोन इसी रेड कलर में अवेलेबल है और ये हेडफोन इस रेड कलर में देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। और ये हेडफोन फोल्डेबल भी है जो कि काफ़ी अच्छी बात है, हम इसको बड़ी ही आसानी से कैरी भी कर सकते हैं। और हमको इस हेडफोन के अंदर मेमोरी कार्ड स्लॉट, ऑक्स पोर्ट और चार्जिंग पोर्ट भी देखने के लिए मिल जाता है। और इन्हीं सब पोर्ट्स के साइड में हमको कुछ बटन्स भी देखने के लिए मिल जाते हैं, पावर ऑन ऑफ के लिए, प्ले पॉज के लिए, वॉल्यूम अप एंड डाउन के लिए और मोड को चेंज करने के लिए। और ये हेडफोन काफ़ी फ्लेक्सिबल भी है। तो चलिए अब मैं आपको इसकी साउंड टेस्ट करके भी दिखा देता हूँ। तो दोस्तों जैसा कि आपने सुना, इन दोनों हेडफोन्स की जो साउंड क्वालिटी है वो लगभग सेम है, लेकिन जो सोनी वाला हेडफोन है उसकी साउंड क्वालिटी मुझे थोड़ी सी अच्छी लगी। और अगर हम लुक वाइज देखें तब भी सोनी वाला हेडफोन SS12 के मुकाबले देखने में अच्छा है। तो दोस्तों बस आज की वीडियो में इतना ही। आपको इन दोनों में से कौन सा हेडफोन अच्छा लगा हमें कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएं। और अगर आपका कोई सुझाव है तब भी आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं। आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, उसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है
तो जल्दी से कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी वीडियोस लेके आता रहता हूँ।